हेलो दोस्तों, मैं आपका स्वागत करता हूं मेरे अपने चैनल टेकी अनमोल पे। कुछ दिन पहले ही मैंने अपनी वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने एक एमएफ टेक का गेमिंग माउस का जो है अनबॉक्सिंग और रिव्यू किया था। और आज कुछ ही दिन बाद जो है अमेज़ॉन से ये मुझे रेडगेयर का MK881 मैकेनिकल कीबोर्ड जो है डिलीवर हुआ है और आज इसका मैं अनबॉक्सिंग और रिव्यू करने जा रहा हूँ। पहले इसकी बॉक्स की तरफ देखते हैं तो बॉक्स के ऊपर की हाईलाइट्स इसके लिखे हुए हैं, जैसे कि यहाँ पर लिखा भी 8 LED मोड है इसमें मतलब कलरफुल पूरी लाइटिंग है, RGB लाइटिंग है। इसमें 8 LED मोड है, 6 प्रोफाइल्स है। 6 प्रोफाइल का मतलब है 6 कलर्स की ये मोड है। ऑल कीज एंटी गोस्ट का मतलब है इसमें कोई भी की ऐसी नहीं है जिसमें एंटी गोस्टिंग का फीचर ना हो। मतलब 104 की है और 104 की 4 जो है एंटी गोस्टिंग को सपोर्ट करती हैं। और इसमें जो है गोल्ड प्लेटेड USB जो है हमारा गोल्ड प्लेटेड USB है, जैसे कि दे सकते हैं। ये गोल्ड प्लेटेड जो आपको आपकी जो USB केबल है उसे करोजन से बचाएगा लॉन्ग टर्म जैसे आप यूज़ करोगे। विंडो लॉक का इसमें बटन है और डबल इंजेक्शन जो है मोल्डेड की है इसमें। मतलब आपकी जो की क्वालिटी है बहुत ही ड्यूरेबल कीज़ है जो आपकी कहीं मतलब लॉन्ग लास्टिंग जाएगी। तो चलिए इस बॉक्स को हम ओपन करते हैं। तो चलिए दोस्तों हम इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं शुरू। तो सबसे पहले इसकी बॉक्स को हम ओपन करेंगे। तो ऐसे कि जैसे कि इसकी आप पैकिंग दे सकते हैं। इसमें कोई बबल रैप नहीं आया, बस एक सिंपल सा जो है पॉलीथीन का है। तो चलिए इसकी हम अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। तो हम मेन यूनिट को हम बाहर निकाल लेते हैं और देखते हैं और बॉक्स में क्या है। तो और बॉक्स में एक यूज़र मैनुअल है। इसमें आपको सभी कुछ बताया होगा कैसे हम डिफरेंट LED मोड्स को यूज़ कर सकते हैं और कैसे अकेली की के बारे में डिटेल में जानकारी दी गई है। तो आप इसे पढ़ना चाहे तो पढ़ सकते हैं, वैसे कोई पढ़ता तो नहीं है इसे, इतनी लंबी बुक है। तो चलिए इसे साइड में रखते हैं। और इसमें है एक की ओपनर। ये कीज़ को बाहर निकालने के लिए, क्योंकि इसकी जो अकेली मतलब इंडिविजुअल कीज़ है वो बाहर आ सकती हैं, तो उसे बाहर निकालने के लिए ये की ओपनर साथ में दिया गया। तो चलिए इससे हम सबको साइड रखते हैं और मेन कीबोर्ड की तरफ ध्यान देते हैं। ये रहा हमारा कीबोर्ड। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया कि ये नॉर्मल मेम्ब्रेन कीबोर्ड नहीं है, ये एक मैकेनिकल कीबोर्ड है। इसकी आवाज़ भी आप सुन सकते हैं। इसमें जो है केल्थ ब्लू स्विचेस हैं जो कि बिल्कुल चेरी MX के बराबर होते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं ये बिल्कुल चेरी MX की जो चाइना की कॉपी है। मतलब ये चेरी MX से सस्ते भी पड़ते हैं और बिल्कुल परफॉर्मेंस वाइज जो साउंड वाइज जो है क्लिक की फीलिंग वाइज चेरी MX ब्लू के बराबर होते हैं। तो चलिए इसे वापस हम लगा देते हैं। तो ये देखिए अब ये कीबोर्ड कितना अच्छा इसका साउंड है। इसकी जो सभी कीज़ है वो एंटी गोस्टिंग को सपोर्ट करती हैं और ये आपके जो है गेमिंग के दौरान बहुत काम आएगा, क्योंकि ये 1000 हर्ट्ज़ पे आपके जो CPU के साथ कनेक्ट करता है, जिससे कि आपकी गेमिंग परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छी होने वाली है। तो चलिए अब इसकी LED जो है लाइटिंग को हम ऑन करके देखते हैं कि इसकी LED लाइटिंग कैसी है। उससे पहले हम केबल की क्वालिटी को अगर देखें, केबल की और हम जो है अपनी निगाह डालें तो ये एक ब्रेडेड केबल है। मतलब ये कि पूरे नायलॉन के जो थ्रेड है उससे कवर है। तो ये आपकी जो बहुत लॉन्ग लास्टिंग चलेगी। और इसके जैसे कि आप USB भी देख भी सकते हैं, ये गोल्ड प्लेटेड USB है, तो ये भी करोजन से बचा रहेगा, कई सालों तक आपका ये साथ निभाएगा। तो चलिए अब इसके लाइटिंग इफेक्ट्स को हम देख लेते हैं। ये देखिए आप, ये कीबोर्ड ऑन हो चुका है क्योंकि मैंने जो है अपना डेस्कटॉप को ऑन किया। तो ये कीबोर्ड में कुछ लाइटिंग इफेक्ट्स हमें दिखाई देंगे शुरू से जैसे ये स्टार्ट होगा। तो ये देखिए ये हैं इसके लाइटिंग इफेक्ट्स। ये एक पहला इफेक्ट है, इसके बाद और दो तीन के 6-7 जो है इसके LED इफेक्ट्स है जैसे कि बॉक्स में मेंशन था। तो चलिए अब इसके LED प्रोफाइल की तरफ हम ध्यान देते हैं। तो इसमें 6 कलर्स जो है, जो 6 लाइंस है, ये 1 2 3 4 5 6 लाइंस और 6 ही कलर्स हैं। एक जो है की है एक ही कलर में ग्लो करता है, ऐसे नहीं है अभी एक जो की है वो अलग अलग कलर्स में ग्लो करेगा। तो चलिए इसकी तो और हम इसके प्रोफाइल्स की ओर अब ध्यान देते हैं। तो ये जो पहला जो फंक्शन है इसका, वो जब भी हम क्लिक करेंगे तो जैसे वेव दोनों तरफ से गुजरेगी। ये भी बहुत अच्छा एक प्रोफाइल है।
अब इसके और हम फंक्शन की तरफ ध्यान देते हैं तो ये दूसरा फंक्शन है, इसमें भी वेव की तरह ही ये मूव करता है। तो और हम देते हैं ध्यान और फंक्शनों की तरफ। तो ये जो है जैसे कि डिम ग्लो करता है, ध्यान से आप देखेंगे तो अपने आप जो है ग्लो करेगा, फिर धीरे से डिम हो जाएगा, फिर ग्लो करेगा, फिर डिम हो जाएगा। ये एक और फंक्शन है। तो इसके अब और फंक्शन की अब तरफ ध्यान देते हैं। ये जो फंक्शन है इसे ऐसे तो नहीं हमें दिखाई देगा भी कोई फंक्शन है, पर जो भी कीज़ हम प्रेस करेंगे वो ग्लो करने लगेंगी। जैसे ये देखिए आप, जो भी कीज़ हम प्रेस करेंगे वो ग्लो करेंगी, ठीक है। और उसके बाद हम एक और फंक्शन की तरफ ध्यान देते हैं, जो हमारा ये फंक्शन, ये देखिए ये सबसे खूबसूरत फंक्शन जो मुझे लगा। ये बहुत ही अच्छी तरह से ग्लो करता है। और अब इसकी हम स्पीड भी चेंज कर सकते हैं। ये जो लाइटिंग इफेक्ट चल रहा है इसकी हम स्पीड भी चेंज कर सकते हैं। वो कैसे कर सकते हैं, फंक्शन की को दबाएं और साथ में ये वाली की को और तेज़ करते जाएँ। तो ये देखिए इसकी स्पीड पूरी इंक्रीज़ हो चुकी है। ये कितना अच्छा लग रहा है, आप भी देख सकते हैं। तो इसके और हम प्रोफाइल की तरफ ध्यान दें तो ये है इसका एक और प्रोफाइल, जिसमें कि ये ऐसे ग्लो करेगा, फिर कोई भी की दबाने पर ये फिर से वैसा ही चलेगा। और कीज़ की तरफ ध्यान देते तो ये एंडी है, मतलब कोई भी इसमें जो आप प्रोफाइल सेट कर सकते हैं। तो ये मैं बाद में आपको अलग वीडियो में इसके रिव्यू में बताऊंगा कि कैसे आप जो कस्टम प्रोफाइल आपको इस LED कीबोर्ड में मिल जाएगा। तो चलिए ये था दोस्तों इसका रिव्यू। आप अगर ख़रीदना चाहें तो आप अमेज़ॉन पे रेड गियर इन्वेडर MK881 के नाम से इसे सर्च कर सकते हैं। मैंने इसे फ्लैश सेल में ख़रीदा था, जिसके अंतर्गत मुझे ये 2499 रुपीज़ यानी कि 2500 रुपये में मिल गया था। पर ये नॉर्मली जो है 3000 रुपये की रेंज में ही रहता है। कभी कभी ये 2500 का होता है। तो मैं बहुत टाइम से इसका इंतज़ार कर रहा था कि कब ये 2400 का हो तो इसे मैं ख़रीद लूँ। तो जैसे कि देख सकते हैं कि अमेज़ॉन ने 2 दिनों में मुझे डिलीवरी कर दी है। मैंने 12 तारीख को जो ऑर्डर किया था और कल मुझे डिलीवरी हो गई थी। कल मेरे पास समय नहीं था तो आज इसकी मैं अनबॉक्सिंग और रिव्यू डाला है। थैंक यू दोस्तों वीडियो देखने के लिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। और अगर आपको मेरा चैनल की कंटेंट अच्छा लगे तो मेरा चैनल भी सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। थैंक यू।